जगह जो टेकोरी का दोस्तों मैं हूँ देव। तो भैया जैसे कि भाई का कमिटमेंट है कि भाई जब भी वीडियो आएगा भाई फैंटास्टिक वीडियो आएगा, नो डाउट दोस्तों। आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, ये जो आप देख रहे हो Realme 5 Pro, हालांकि जो कि मेरे पास आ चुका है, जो कि आता है अपनी 48 MP क्वाड कैमरा सेटअप के साथ। तो इस वीडियो में हम करेंगे इसकी क्विक अनबॉक्सिंग और क्विक ओवरव्यू, और सबसे जो बड़ी बात है भाई इसके हम करेंगे गिव अवे। जी हाँ, इसके हम करेंगे गिव अवे, लेकिन एक मिनट रुकिए दोस्तों, मुझे आपसे कुछ बात करना है। तो मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, अभी तक जितने सारे जो गिव अवे वीडियो में इस चैनल में अपलोड किया, यहाँ पर मैं एक बात नोटिस कर रहा हूँ कि आप में से बहुत सारे लोग वीडियो को पूरा कंप्लीट वॉच नहीं कर रहे, मतलब पूरा वीडियो नहीं देख रहे, बस किसी तरह आप पार्टिसिपेट कर रहे हो कॉन्टेस्ट में, वीडियो को छोड़ रहे हैं। ऐसा करेंगे तो कैसा होगा? ऐसा आप करेंगे तो एक तो आपका ही जीतने का चांसेस बहुत ही कम हो जाता है। देन क्या होता है कि वीडियो प्रमोट ज़्यादा नहीं हो पाता, मतलब यूट्यूब अपने खुद से जो प्रमोट करता है वो नहीं करता है, यूट्यूब भी प्रमोट ज़्यादा नहीं कर पाता, मतलब ज़्यादा लोग के पास एक तो ये पहुँच नहीं पाता है। और क्या होता है कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि सेम अकाउंट से मतलब 2-2, 3-3, 6-6 कॉमेंट कर देते हैं। ऐसा करने से क्या होगा, आप अगर ऐसा करते हो तो वहीं से आप डिस्क्वालीफाई हो जाते हो। तो यहाँ पर मैं आपको रिक्वेस्ट करना चाहूँगा दोस्तों, प्लीज़ इस वीडियो को आप कंप्लीट वॉच करें। आप ऐसे ही कंप्लीट देखते रहेंगे तो भाई आगे भी ऐसे ही बहुत सारा गिव अवे वीडियो लाता रहेगा दोस्तों, नो डाउट। आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, इस मोबाइल को अगर आप जीतना चाहते हो तो प्लीज़ इस वीडियो को कंप्लीट देखें, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बोल दिया दोस्तों। और हाँ, कुछ स्टेप्स आपको फॉलो करना होगा दोस्तों, जो कि आपको वीडियो के बीच में आपको बता दूंगा मैं। और यहाँ पर मैं आपको क्विक अपडेट देना चाहता हूं दोस्तों, क्विक अपडेट। ये जो Redmi K20 Pro, इसका गिव अवे ऑलरेडी अभी भी लाइव है, आप चाहो तो पार्टिसिपेट कर सकते हो। तो लिंक यहाँ पर आपको आई बटन में मिल जाएगा दोस्तों, और साथ में आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, इसके जो रिजल्ट बहुत ही जल्दी हम अनाउंस कर देंगे दोस्तों। आप बस बने रहिए ऐसे हमारे साथ, थोड़ा भाई को सपोर्ट दिखाइए, अपना प्यार दिखाइए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। और हाँ दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो तो आप अगर जीत भी जाते हो तो क्या फायदा, मैं आपको सिलेक्ट नहीं करूँगा दोस्तों। आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, वो मैंडेटरी है दोस्तों। साथ में मेरे को सोशल मीडिया पे फॉलो करें दोस्तों, और बाकी कुछ टिप्स आपको मैं वीडियो के बीच में बता दूंगा दोस्तों, ठीक है ना। सो बहुत सारी बातें हो गई, अभी सीधी चलते हैं वीडियो के अंदर, जंप करते हैं। सो विदाउट डूइंग एनी फर्दर डिले, लेट्स गेट इनटू द वीडियो। हाँ जी, तो ये है आपका जो Realme 5 Pro, और जैसे कि गाइस आप देख सकते हो कुछ इसी तरह ये पैकेजिंग के साथ आती है। सबसे पहले हम इसको खोल लेते हैं। भाई वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूले, और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें भाई, ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो कंटिन्यू लाता रहता है। तो वैसे मैंने यहाँ पर जो 6GB 64GB वेरिएंट ली है, आप चाहो तो और दो वेरिएंट है, जैसे कि 8GB हो गया और एक 4GB वेरिएंट भी आप ले सकते हो, जो कि अवेलेबल है। अच्छा, आपको बता दूं दोस्तों, ये जो बॉक्स के अंदर कुछ इसी तरह ये पैकेजिंग के साथ आती है। ये जो आपको एक प्रोटेक्टिंग केस वे मिल जाती है, जो कि सॉफ्ट है, पूरा सिलिकॉन मटेरियल है, आप इसको यूज कर सकते हो दोस्तों। आपको बता दूं, ये डिजाइन काफी सही है, जैसे कि आप देख सकते हो। ये क्रिस्टल ग्रीन का मिल लिया, लेकिन काफी सारा ब्लू ही दिख रहा है मेरे को। तो इनफैक्ट मेरे को ब्लू कलर बहुत ही पसंद है, बाय द वे मैंने आपके लिए लिया है दोस्तों। आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, ये बॉक्स के अंदर आपको कुछ और, जैसे कि एसेसरीज की बात करते हो तो यहाँ पर आपको ये जो वूक 3.0 जो 20 वाट फास्ट चार्जर मिल जाती है। यहाँ पर मेरे को पे करना पड़ा समथिंग लाइक 15,000। आप चाहो तो भाई और दो वेरिएंट है, जैसे कि 4GB 8GB वेरिएंट, आप चाहो तो उसको भी ले सकते हो। आपको बता दूं दोस्तों, आगे फ्लिपकार्ट में बिग बिलियन डेज सेल आ रही है, आप वहां से अगर बाई करते हो तो आपको भारी डिस्काउंट मिलने वाली है दोस्तों। डेफिनेटली वहां से परचेज करें आपको चाहिए तो। और आपको बता दूं दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में आपको बेस्ट लिंक्स मिल जाएगा, वहां से अगर आप बाई करते हो तो भाई थोड़ा टेकोरी का हेल्प हो जाएगा, ठीक है। अच्छा दोस्तों, ये आपका जो मोबाइल काफी सही दिखता है दोस्तों, नो डाउट। ये क्रिस्टल ग्रीन कलर के साथ आती है, साथ में जो होलोग्राफिक डिजाइन आपको यहाँ पर मिलती है। भैया आजकल Realme पूरा फुल फॉर्म में, भाई किसी को नहीं छोड़ेंगे, सबकी बजा देंगे क्या भाई। इस फोन की जो सबसे मेन हाईलाइट पॉइंट है, जो कि भाई इसकी जो क्वाड कैमरा सेटअप वाला मस्त कैमरा, यहाँ पर आपको प्राइमरी कैमरा 48 MP की आती है, जो कि f1.7 एपर्चर के साथ आती है। सेकेंडरी आपको जो 8 MP अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिलती है, जिसका फील्ड ऑफ व्यू की बात करते हो तो 190 डिग्री है। सेकेंडरी के बाद जो थर्ड में आपको मिलती है 2 MP का मैक्रो कैमरा अप टू 4 cm, जो लास्ट वाला कैमरा है आपको 2 MP का डेप्थ सेंसर मिलती है। फोन के राइट में आपको पावर लॉक बटन मिल जाती है, लेफ्ट में आपको जो मिलती है वॉल्यूम बटन, साथ में सिम ट्रे ट्रिपल कार्ड स्लॉट है, यहाँ पर माइक्रो SD कार्ड सपोर्ट है। नीचे आपको यहाँ पर जो USB-C टाइप पोर्ट मिलती है, प्राइमरी माइक्रोफोन, हेडफोन जैक जो कि आपको बहुत ही पसंद है, और ये जो स्पीकर, ठीक है। और ऊपर आपको यहाँ पर जो सेकेंडरी माइक्रोफोन मिल जाती है, राइट। और ये फोन की फ्रंट में आपको मिलती है 16 MP की सेल्फी कैमरा, जिसका अपर्चर है f2.0। आपको बता दूं, प्राइमरी कैमरा में आपको सोनी IMX586 सेंसर यूज हुआ है। ये Realme ब्रांडिंग यहाँ पर आपको मिल जाएगा। सबसे पहले चलते हैं, हाँ आपको बता दूं दोस्तों, इसका जो बिल्ड क्वालिटी है, एक पॉलीकार्बोनेट मटेरियल है, यहाँ पर आपको कुछ ग्लास बिल्ड क्वालिटी नहीं मिल रही है। अभी इसको चलते भाई वूट करते और देखते हैं Realme क्या आपको इसके अंदर मसाला डाल के दिए, पूरा तवाई वाला फीचर डाल के दिए। सबसे पहले इसको सेटअप कर लेते हैं।
अच्छा दोस्त, ये ColorOS 6 के साथ आती है आउट ऑफ द बॉक्स। हाँ जी, यहाँ पर आपको Corning Gorilla Glass 3 Plus की प्रोटेक्शन मिल जाती है। भैया फास्ट लुक में ये जो वॉलपेपर है मेरे को काफी वाइब्रेंट लग रही है दोस्तों। आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, ये जो डिस्प्ले एक 6.3 इंच का यहाँ पर आपको फुल HD प्लस रेजोल्यूशन वाला एक IPS डिस्प्ले मिल रही है। भैया फोन की अगर प्रोसेसर की बात करते हो तो यहाँ पर आपको Qualcomm Snapdragon 712 चिपसेट मिल रही है, जो कि काफी अच्छी प्रोसेसर है दोस्तों। एक ऑक्टा-कोर प्रोसेसर है और यहाँ पर आपको जो डे टू डे यूसेज कोई प्रॉब्लम नहीं होगा दोस्तों। आराम से आप बिल्कुल बिंदास यूज करना, गेम में मस्त खेल लेना। यहाँ पर आपको जो PUBG हो गया या फिर कुछ भी गेम आप आराम से खेल लीजिए, कुछ भी दिक्कत नहीं होगा दोस्तों। आपको बता दूं, बैटरी यहाँ पर आपको 4035 mAh की मिलती है। इनफैक्ट यहाँ पर आपको जो वुक चार्जिंग का भी सपोर्ट मिलती है, मतलब यहाँ पर आपको 20 वाट का फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट है। आउट ऑफ द बॉक्स यहाँ पर आपको Android 9 मिल जाती है, विच इज ए वेरी नाइस थिंग। अगेन आपको बता दूं, सिक्योरिटी की बात करते हो तो यहाँ पर आपको जो बैक में फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाती है, साथ में फेस अनलॉक का भी सपोर्ट मिलती है। भैया अभी चलते हैं इसकी जो कैमरा टेस्ट करते हैं। भाई कैमरा इसकी काफी सॉलिड होने वाली है, नो डाउट दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर आपको जो क्वाड कैमरे के सेटअप मिल रही है, अकॉर्डिंग टू रियलमी यहाँ पर आपको एक फैंटास्टिक कैमरा सेटअप मिल रही है। चलिए भाई इसको टेस्ट करते हैं, देखते हैं कुछ सैंपल्स। आपको अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें भाई ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहते हैं दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करके पक्का रखें और गिव अवे के बात करते हैं, थोड़ी देर में बात करते हैं। प्लीज इस वीडियो को आप कंप्लीट देखें, आपको सारे स्टेप्स पता चल जाएगा दोस्तों, ठीक है ना। बस ये वीडियो को थोड़ा अपने दोस्तों के साथ पक्का शेयर कर देना। यहाँ पर मैं आपको एक 48 MP का एक शॉट लेके दिखा रहा हूँ, काफी अच्छी डिटेलिंग है दोस्तों, नो डाउट। यहाँ पर आपको 48 MP की जो प्राइमरी कैमरा मिलती है। एक चीज मेरे को यहाँ पर बहुत ही अच्छा लगा दोस्तों, जो है इसकी जो EIS, यहाँ पर आपको बोथ फ्रंट एंड बैक कैमरा में EIS का सपोर्ट मिलती है। 4K तक आप रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। और ये है कुछ सेल्फी मैंने ले ली। अच्छा आप देखिए दोस्तों, बाकी लास्ट में आपको बता देते गिव अवे का रोल, आप एंजॉय करिए। हाँ जी, ये फोटो तो आप देख रहे हो दोस्तों, नो डाउट, और मेरे को पूरा भरोसा है कि आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा होगा। भैया अगर ये गिव अवे में आप पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो बात बड़ी सिंपल है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मैंडेटरी है दोस्तों। साथ में इंस्टाग्राम में मेरे को पक्का फॉलो करें, वो भी मैंडेटरी है। अगर आप जीत भी जाते हो, अगर आप इंस्टाग्राम में मेरे को फॉलो नहीं किए होंगे तो आपको मैं सिलेक्ट नहीं करूंगा दोस्तों, मैं दूसरा विनर पिक कर लूंगा। साथ में इस वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजिए दोस्तों, 1500 लाइक बस कंप्लीट कर दीजिए, और ज्यादा कुछ करना नहीं है, बस अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो को पक्का शेयर कर देना दोस्तों। और हाँ, कमेंट सेक्शन में आप एक कमेंट करें इसी मोबाइल के बारे में या फिर आपके मन में कुछ भी हो, लेकिन इतना याद रखें दोस्तों, आप जो भी कमेंट कर रहे हो सिर्फ एक ही कमेंट करें, दो कमेंट बिल्कुल भी ना करें। करेंगे तो आप वहीं से डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे दोस्तों। और क्या बताएं, आप इतने सारे टाइम निकाल के आप हमारे वीडियो देखे, उसके लिए थैंक यू। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो गाइस, दैट्स इट नाउ फॉर दिस मोमेंट। दिस इज देव साइनिंग ऑफ, टेक केयर।